इजिप्ट की ममीज के बारे में तो आप लोगों ने सुना ही होगा, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको एक 3000 साल पुरानी मम्मी की आवाज सुनाने वाला हूँ। जी हाँ, 24 जनवरी 2020 को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने एक होश उड़ा देने वाला एक्सपेरिमेंट किया। उन लोगों ने एक नेसेमम नाम के प्राइस की मम्मी के ऊपर रिसर्च की और सिटी स्कैन रिसर्च में पता चला कि उस मम्मी के गले में प्रेजेंट वोकल कॉर्ड बिल्कुल ठीक कंडीशन में था। यह देखकर वहां के सभी साइंटिस्ट भी हैरान हो गए थे। उन्होंने इस मम्मी को 3000 साल पुरानी बताया। साथ ही उन्होंने सिटी स्कैनिंग टेक्नोलॉजी की मदद से उस मम्मी के वोकल कॉर्ड का एक 3D प्रिंट भी तैयार कर लिया। फिर इस 3D प्रिंट में उन्होंने इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स की मदद से एक साउंड भी जनरेट की, जिसे आप लोग भी सुन सकते हैं। और दोस्तों, हर दिन ऐसी अमेजिंग और यूजफुल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।